अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है दोस्तों, ठीक हो, खैरियत से हो? आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब और लाइक करें। हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। आप देख रहे हैं कि हम 280 के टैपेट कर रहे हैं, इंजन टैपेट हो रहे हैं। ये अभी गाड़ी जो है ना मुकम्मल तौर पर तैयार हो गई है।